नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल घरेलू उपाय में आपका तहे दिल से स्वागत है। और आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे खांसी को जल्द ठीक करने के उपाय के बारे में। इस वीडियो को आप पूरा लास्ट तक देखें। खांसी बहुत तकलीफदेह बीमारी है। कई बार संक्रमण का चपेट में आने से खांसी की परेशानी हो जाती है। गले में बलगम हो या सूखी खांसी, इनसे जल्दी आराम नहीं मिलता। ज़्यादा खांसने से फेफड़े में भी दर्द महसूस होना शुरू हो जाता है। कफ सिरप के साथ साथ कुछ घरेलू तरीके इससे राहत दिलाने का काम कर सकते हैं। तो आइए हम आपको बता दें। पहला है तरीका, सूखे आंवले और मुलेठी का चूर्ण खाली पेट गुनगुने पानी के साथ लें। दूसरा तरीका है, आधा चम्मच शहद में दालचीनी पाउडर मिलाकर सेवन करें। या तो फिर नेक्स्ट है, गर्म पानी में काली मिर्च के 2 दाने डालकर गरारे करें, फ़ायदा ज़रूर मिलेगा इससे भी। और नेक्स्ट है, आधा चम्मच प्याज के रस में 1 छोटा चम्मच शहद डालकर दिन में 2 बार सेवन करें, इससे भी आपको फ़ायदा मिलेगा। और नेक्स्ट और लास्ट हम आपको बता दें, तुलसी के पत्ते की चाय पीने से खांसी जल्दी ठीक हो जाती है। उम्मीद है आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप पर शेयर करना ना भूलें, ताकि उन्हें भी यह जानकारी मिल सके। अपना सुझाव हमें कमेंट करके बताएं। नए हैं तो हमारे चैनल घरेलू उपाय को सब्सक्राइब करना ना भूलें।